में भाई 152। ओह माय गॉड। तो भाई ये देखो कितना सुंदर हाईवे पे हम लोग आ गए भाई। ऐसा हाईवे मिले ना पूरा रास्ता तो फिर मज़ा आएगा एक्चुअली। और उसके साथ ट्रैफिक नहीं हुआ तो भाई मतलब फिर तो अलग ही मज़ा सही मैं बोल रहा हूँ। कितना सुंदर लग रहा है देखो, वाह सही में बहुत बढ़िया लग रहा है। ये आँखें ना भाई इतना ज़बरदस्त आँखें लगता है, ओह क्या ही बताऊँ। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल वंस अगेन। और आज ना बंगाली का पहला बैसाख है, मतलब बंगाली न्यू ईयर है। और आई डोंट नो मतलब ऐसा कोई प्लान तो आज नहीं है, बट आज एक्चुअली मेरा छुट्टी था। तो मेरा जो दोस्त लोग था उन लोग का छुट्टी नहीं है अनफॉर्चुनेटली, तो वो लोग तो आ नहीं पाए। मैं अकेला ही निकल गया कि घर में बैठ के क्या करूँगा भाई। और कोलकाता में इतना धूप मतलब इतना गर्मी है ना, लास्ट वीक से तो बहुत गर्मी पड़ रहा है। अभी ऑलरेडी मतलब 41 के आसपास तो चढ़ गया है, ठीक है। तो बोल रहा है कि कुछ दिनों में 45 भी चढ़ जाएगा। तो दिस इज़ वेरी मतलब क्या ही बताएं, मतलब बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जा रहा है धीरे धीरे मतलब राइड करना। तो इसीलिए तो बहुत कम राइड पे निकल रहा हूँ भाई इतनी गर्मी की वजह से। पता नहीं क्या होगा, अभी तो बस अप्रैल है, उसके बाद मई है, जून है, गर्मी का असली मंथ ही बाकी है। आई डोंट नो यार क्या होगा। अरे बाप रे बाप, इसलिए ना ये बाइक मेरा इतना अच्छा लगता है। मतलब इतना अच्छा इनिशियल है ना भाई, इनिशियल पावर इतना ज़बरदस्त है कि क्या ही बताऊँ। मतलब बहुत ही मतलब थोड़ा सा थ्रॉटल घुमाने पे भी ना इतना पावर देता है भाई, क्या ही बताऊँ, बहुत मज़ा आता है। बट सही में बोल रहा हूँ अभी ना वेदर इतना ख़राब है ना भाई, बिल्कुल भी मज़ा नहीं हो रहा। बिकॉज जितना भी तेज़ चला रहा हूँ ना पूरा हाथ में एकदम गर्म हवा के लग रहा है। मतलब ऐसा फील हो रहा है कि मैं माइक्रोवेव के अंदर हूँ। तो भाई ये देखो कितना सुंदर हाईवे पे हम लोग आ गए भाई। ऐसा हाईवे मिले ना पूरा रास्ता तो फिर मज़ा आएगा एक्चुअली। और उसके साथ ट्रैफिक नहीं हुआ तो भाई मतलब फिर तो अलग ही मज़ा सही में बोल रहा हूँ। थोड़ा रास्ता का मज़ा लिया जाए, क्या बोलते हो पब्लिक। ये देखो सामने भाई, यहाँ से ना अगर थोड़ा भी स्पीड में जाएंगे ऐसा उड़ जाएंगे पूरा, ऐसा है। ओके फॉर दैट आई नीड टू चेंज द मोड। ओके ये स्पोर्ट मोड पे आ गया। अभी थोड़ा खींच सकते अगर ट्रैफिक नहीं हुआ तो। हो भाई क्या था ये, बहुत दिनों के बाद ऐसा हाथ खोल के चला हूँ भाई। सामने यार ट्रैफिक, मेरा लक ही खराब है यार।
थोड़ा आगे जाके देखते हैं क्या होता है। मेरा ना बस एक डर रहता है जब मैं हाईवे से जाता हूँ स्पेशली। देखो मैं बाहर का हाईवे पे तो नहीं चलाया हूँ वैसा, बस कोलकाता की हाईवे ही पे ही चला हूँ और उसके कोलकाता के आसपास का जो हाईवे है वहाँ पे चलाया हूँ। और नाउ द थिंग इज़, मुझे क्या डर लगता है पता है? मुझे यही डर लगता है स्पेशली कोलकाता में कि जब हाईवे से हम लोग जा रहे हैं ना, ऐसा हाईवे प्रॉपर हाईवे, तब लोग मतलब अचानक से क्रॉस करता है। जो ओवर स्पीड या फिर ज़्यादा स्पीड जब होते हैं ना, तब समझ सकते हो यार क्या हो सकता है। मतलब एक भी इधर उधर थोड़ा भी कुछ हो गया ना तो कंट्रोल लेस हो जाता है बाइक, ठीक है ना। तो दिस इज़ द एक्चुअल फियर आई गेट एवरी टाइम। तो एनीवेज गाइस, तो चलते थोड़ा अभी रास्ते का मज़ा लेते और आप भी उसके साथ साथ मज़ा लो। अभी तो भाई मज़ा ही नहीं आया। ये देखो साइड में खड़ा है ना, यही सब लोगों से एक्चुअली मुझे डर लगता है, पता है। कहाँ कब मन करेगा कब आ जाएगा सामने ना। और ये लोग स्पेशली, इन लोग का स्पेशलिटी क्या है पता है? मैं आप लोग को बता रहा हूँ। ये लोग क्या करते हैं, जब देखते हैं ना वो कुछ नहीं कर सकते, उसका ब्रेन फ्रीज हो गया है, ठीक है, हाईवे के बीच में कि मेरे सामने गाड़ी आ रहा है, अब मैं क्या करूँ मुझे पता नहीं चल रहा। वो लोग नाचने लगता है लिटरली। मतलब क्या होता है कि सामने आके इधर उधर करता है, मतलब वो भी कंफ्यूज हो जाता है और जो गाड़ी आ रहा है वो तो कंफ्यूज होता ही है, ठीक है। तो यही ना सबसे दिक्कत है यहाँ का हाईवे का। ओ भाई, मेरा हाथ ना लिटरली जल रहा है पूरा। भाई 152, oh my god, भाई मजा आ गया भाई। फिफ्थ गियर में भाई 152, oh my god, this is insane, this is really insane। सिक्स्थ गियर अभी बाकी था भाई। भाई मज़ा आ गया, सही में मज़ा आ गया। बट अभी ओए देखो, इंडिकेटर ना दी के घुस गया, इंडिकेटर दिया ही नहीं घुस गया। क्या भाई चुतियापा करते ये बस लोग। मुझे यू टर्न का रास्ता लेना पड़ेगा। हाँ सामने मिल गया, सामने रानीहट्टी बाज़ार। ओके, दिस इज़ रानीहट्टी बाज़ार। रानीहट्टी का नाम तो सुना है, ये जाने की तरफ पड़ता है, व्हाटएवर। ओके, यू टर्न ले लिया यहाँ से और अभी खींचेंगे। अरे भाई सामने बच्चे का रिएक्शन देखो टोटो में। तो भाई यहाँ पे ना हम लोग थोड़ा रुके बिकॉज बहुत एक्चुअली टायर्ड लग रहा था। तो ये देखो पूरा एकदम खाली हाईवे और भाई कितना सुंदर लग रहा है, देखो वाह, सही में बहुत बढ़िया लग रहा है। सी दिस, इसलिए ना ये मेरा थोड़ा लूज़ हो गया है। बट सी ये आँखें ना भाई इतना ज़बरदस्त आँखें लगता है, उफ क्या ही बताऊँ। तो हम लोग अभी घर लौट रहे हैं, ठीक है, और
चलिए देखते हैं चलते चलते अगर कुछ कोल्ड ड्रिंक मिल गया दुकान तो वहाँ से थोड़ा कोल्ड ड्रिंक्स पियेंगे। तो भाई आज का राइड ना भाई बहुत बढ़िया गया। उसके साथ साथ भाई मेरा बाइक इतना अच्छा परफॉर्मेंस देता है ना, कभी कभी क्या हर वक्त ही अच्छा ही परफॉर्मेंस देता है जब जगह मिलता है। तो जगह ही नहीं मिलता, यही मेन प्रॉब्लम है। तो ये कहाँ से जाता है? अच्छा, यहाँ से भी एक रास्ता था बट यहाँ से नहीं जाएंगे। तो मेरा बाइक जब भी परफॉर्मेंस देता है ना एकदम चीर फाड़ के परफॉर्मेंस ही देता है, पर जगह नहीं मिलता है, यही एक प्रॉब्लम है। तो क्या ही कर सकते हैं। तो गाइस रास्ते में ना कोई कोल्ड ड्रिंक का दुकान तो ऐसा कुछ नहीं दिखा एक्चुअली। मैं तो निकल गया था, अगर था अभी तो मुझे दिखाई नहीं दिया शायद। तो नाउ द थिंग इज़ मैं अभी घर लौट रहा हूँ, ठीक है। पूरा देख सकते हो अंधेरा भी ऑलमोस्ट हो चुका है, ठीक है। तो 5:30 बज रहे, तो घर जाके काम भी है, एडिट का बहुत काम पेंडिंग है, तो वो सब करना पड़ेगा। तो चलो अभी फ़िलहाल घर चलते और ये वीडियो इधर ही ख़त्म करते और मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो पे। क्या करते भाई, कैसे चलाते ये लोग। ओके सो कोई ना, सी यू गाइज ऑन द नेक्स्ट वीडियो एंड तब तक यार बहुत अच्छे से रहना, सेफली रहना। ओके, गुड बाय एंड टेक केयर।